from Empower People. Empower People works to empower trafficking survivor. Unka video play kiya jaye please. May I have a video please? Mr. Shafiq R Khan is a passionate young activist and has pioneered the cause against drug trafficking since 2005. Through over two decades of intense work on field, he has developed a strong socially concerned network of local people through a close engagement with the communities. In 2006, he founded Empower People, a grassroots organization, and has carried out groundbreaking work in close communities with deep traditional values and a patriarchal mindset where drug trafficking was a normal, unquestioned practice. He has extended help to more than 12,000 trafficked brides and women in need across the Indian states of Haryana, Rajasthan, Punjab, Uttar Pradesh, Jharkhand, Assam, Bihar, West Bengal and Telangana. The key work of the organization under his leadership is to identify women at risk and women in vulnerable situations, conduct rescues and develop rehabilitation programs. Work is also carried out on the factors contributing to the issue of drug trafficking, such as poverty and lack of awareness. He also works towards promoting gender equality at grassroots level and the issues of domestic violence, child marriage, honor crimes, dowry, property inheritance for workers and land rights for women as well. Trafficking survivors are the most marginalized individuals in society. Transform a victim into a savior and develop them as social leaders to change is an invisible process that Shafiq R Khan has managed to achieve with great success. He also conducts workshops with various duty bearers, including the state's highest level police officials, with the strategic priority of enforcing women and girls' rights as human rights. His humble demeanor and enduring patience are his major strengths. Despite all the challenges faced during two decades of his work on ground, far from discouragement, he has fueled Shafiq to continue his fight against oppression versus relationships between human beings. Shukriya. So, itni powerful speech ke baad mera number na aa jaye, ye soch ke dar raha tha main. Aur yahi hua. So, अब मुझे समझ नहीं आ रहा है शुरुआत कहाँ से किया जाए ना. सो रोलर कोस्टर में जैसे ऊपर जाते हैं उसके बाद नीचे आते हैं, तो अभी मैं आप लोग जो है नीचे आएंगे, उधर जा चुके हैं आप. सो मेरा नाम जैसा आपको पता है शफीक उर रहमान है, शफीक कहते हैं मुझे. और मैं काम करता हूँ वो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है. ट्रैफिकिंग इशू है, मुद्दा है एक हमारे देश में, बहुत बड़ा मुद्दा है. और अफसोस की बात यह है कि उस पर लोगों का ध्यान बहुत कम है. ट्रैफिकिंग वो होता है कि जिसमें बच्चियों को, लड़कियों को ख़ास करके कुछ लोग जो हैं वो उसके उसकी जगह से उठा करके ले जा करके दूसरी जगह पे बेच देते हैं. सो उसी ट्रैफिकिंग के अलग अलग फॉर्म्स हैं. किसी को चाइल्ड लेबर के लिए बेच दिया जाता है, डोमेस्टिक वायलेंस के लिए बेच दिया जाता है, और किसी किसी को शादी के नाम पे बेच दिया जाता है. ये जो शादी के नाम पे ट्रैफिकिंग होती है हमारे देश में, इसका मेन जो हब है वो है नॉर्थ इंडिया, और वो इमर्जिंग हब जो है वो गुजरात भी हो रहा है. गुजरात डेस्टिनेशन भी है, डेस्टिनेशन उसको कहते हैं जहाँ कोई इंसान पहुंचता है, और गुजरात जो है वो सोर्स भी है, तो जहां से लड़कियां बेची भी जाती हैं. तो ये एक पूरा प्रैक्टिस है जिसके खिलाफ हम लोग एक सोशल मूवमेंट खड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं. और बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस हैं इस देश में जो उस पर काम कर रहे हैं, मगर
हम एक अलग आइडेंटिटी के साथ काम कर रहे हैं, तो उसकी कुछ खास वजह हैं जो मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा कि वो क्या चीज़ें हैं जिसकी वजह से हम लोग अलग आइडेंटिटी के साथ एक ऑर्गेनाइजेशन के साथ काम कर रहे हैं। जब मैं यहाँ दिल्ली से आ रहा था तो एक न्यूज़ आई, वो मैं बताना चाहता हूँ कि एक साहेबगंज डिस्ट्रिक्ट है, एक मिनट। सो साहेबगंज एक डिस्ट्रिक्ट है झारखंड में, वहाँ की एक लड़की ट्रैफिक हो करके दिल्ली लाई गई और उसके बाद वो रेस्क्यू नहीं कहेंगे आप कहेंगे कि उसको पाया गया मध्य प्रदेश के सिवनी में। वजह ये थी कि वो लड़की दिल्ली से भागी और 2 महीने तक पैदल चल करके वो सिवनी पहुँची। दिन में वो चलती थी और रात में पेड़ों पे जा करके बैठ जाती थी। आप कहेंगे मैं न्यूज़ शेयर कर दूंगा, ये अखबारी खबर है, ये हमारा काम नहीं है। सो ये समझने की ज़रूरत है कि वो कितनी डेस्परेट थी अपनी आज़ादी के लिए, और उसको दिल्ली से लेकर के मध्य प्रदेश के सिवनी, जहां वो जाकर के बेहोश ना हो गई, वहां तक कोई भी ऐसा इंसान नहीं दिखा जो इंसान उसकी मदद कर सके। तो ये कहानी इसलिए जरूरी है कि उनमें से आप, मैं और तमाम समाज शामिल है जिस पे वो लड़की विश्वास नहीं कर सकी। अभी जो ये नंबर्स बता रहे थे, 12,000, 14,000, 6,000, 8,000 नंबर्स बहुत सुंदर लगते हैं कि वाह इतने नंबर्स हैं। मैं भी खुश हो जाता था कभी कभी कि इतने नंबर्स हैं, लेकिन जब ये पता चलता है कि ये कुछ भी नहीं है तो ज़्यादा क्या, वो जैसे मोर नाचते हुए अपना पाँव देख ले तो उदास हो जाती है ना। सो वो यही है कि ये 0.1% भी नहीं है जो हम कर रहे हैं। जो पूरे देश में टोटल रेस्क्यू ऑपरेशन होते हैं, जो टोटल लड़कियां आज़ाद की जाती हैं ट्रैफिकिंग के डिफरेंट से फॉर्म से, वो 1% भी नहीं होता। वो तो 10% उस साल तो सिर्फ जो गायब हुई लड़कियां हैं उसका भी 10% नहीं होता। तो वो सारी लड़कियां कहां जाती हैं, कहां खप जाती हैं? वो बॉर्डर तो क्रॉस नहीं करती ना, इसी देश के अंदर ही रहती है ना, वो किसी जंगल में तो नहीं जाती ना, जंगल में तो बेचारा शेर नहीं बचा ना? ये लड़कियां कहां जा रही हैं? तो ये लड़कियां असल में हमारे समाज के अंदर हैं, हमारे समाज के अंदर हैं, ये हमारी जो नजरें हैं उससे छिपी हुई हैं। और ये कोई दूसरी लड़की नहीं है, ये कोई विदेश से आई हुई कोई लड़की नहीं है, ये लड़कियां जो हैं सारी के सारे हमारे आपसे के समाज से छीनी हुई लड़कियां हैं। मैं नाम जगह का नहीं बता सकता, एक गुजरात की लड़की है जो कोई 15-17 साल पहले यहाँ से ट्रैफिक हुई और वो अभी हरियाणा में रहती है, वो हमारा जो सपोर्ट सिस्टम है उसके साथ। उसके पास 6 बच्चे हैं, उनमें से एक भी बच्चे का बाप का नाम उसको पता नहीं है। कम से कम 12 बार वो बेची गई है। और उसके साथ क्या हो रहा होगा वो मैं बोलना नहीं चाहता, मैं चाहता हूं आप कल्पना करें, आप खुद से समझें। आज की तारीख में उसकी कोई आइडेंटिटी नहीं है। इसी तरह जो जिस इलाके में मैं काम करता हूं नॉर्थ इंडिया में, वहां पे बहुत सारी ऐसी लड़कियां हमने रेस्क्यू की हैं, हमने पुलिस के साथ जाहिर है, जिसमें 12 साल की लड़की है, रेप के अक्यूज 376 में जो FIR दर्ज हुई है ना, उसमें नंबर्स जो है, लिस्ट जो है बंदों की, वो 112 है, 114 है, 118 है। 12-13 साल की बच्चियों के खिलाफ रेप के जो चार्ज बने ना, तो ट्रैफिकिंग में रेस्क्यू के बाद, उसमें 100-150 लोगों के नाम है और वो कन्विक्शन नहीं होगा, कोई भी क्रिमिनल जेल नहीं जाएगा। पता है क्यों? इसलिए नहीं कि आप कहेंगे सरकार ऐसा नहीं करती, पुलिस इनकाउंटर नहीं करती, नहीं बाबा उससे कुछ नहीं होता। उसकी वजह है कि आप जो है ना उसको मुद्दा ही नहीं मानते। आपके पड़ोस से बच्ची गायब होती है ना, वो कहाँ जाती है आपको चिंता नहीं रहती। आपके पड़ोस में जब बच्ची कहीं से आती है ना, मैं आपको, आप में मैं खुद को भी शामिल कर रहा हूँ, मतलब सिर्फ ब्लेम आप पे नहीं मेरे पे भी। तो जब
हमारे पड़ोस में कोई बच्ची कहीं से, कोई लड़की, कोई औरत कहीं से आ जाती है ना, तो हम उसके बारे में जानने की कोशिश ही नहीं करते। सो एक समाज के तौर पे हम सोए हुए लोग हैं और इस वजह से इस तरह की चीज़ें लगातार बढ़ती जा रही हैं। दूसरा, मैं एक छोटा सा एग्जांपल हर जगह देता हूँ, यहाँ पे भी दूंगा, वो इसलिए दूंगा कि हम लोग बड़े कंफ्यूज टाइप के सोसाइटी के लोग हैं। एक तरफ हम ऑनर किलिंग करते हैं, ऑनर किलिंग समझते हैं ना, अगर किसी लड़की को किसी लड़के से शादी करनी है या फिर किसी से बात करते हुए देख लिया, तो माँ बाप भाई बहन जो सगे हैं, माँ बाप भाई बहन है ना, वो अपने बच्चे को अपने ऑनर के लिए उसको मार देते हैं। तो हाँ, इतना सीरियस होने से कोई फायदा नहीं होगा, ठीक है। सो इसलिए हम क्या करते हैं कि एक उनको मार देते हैं, दूसरा क्या करते हैं कि उनकी चिंता भी नहीं करते। जैसे अभी आपने जो वीडियो देखा ना, उस वीडियो में कुछ औरतें हरा हरा झंडा लेकर के जंगल जल जमीन बचाने के लिए यात्रा कर रही थी। उनकी 17 मांगे थी, झारखंड में हमने ये ऑर्गेनाइज किया था, उनमें एक मांग ये भी थी कि जो लड़कियां ट्रैफिकिंग से रेस्क्यू होती हैं उनको लैंड दिया जाए, क्योंकि सरकारें भैंस देती हैं रिहैबिलिटेशन पैकेज के नाम पे। अब भैंस इसलिए दी जाती है कि 40,000 में भैंस खरीदते हैं, 70,000 की बिल बनाते हैं, बाबू को 30,000 रुपये बच गया, ठीक है। लड़की के को भैंस मिल गई, वो घर लेके गई, जो बंदा जो ट्रैफिकर है उसने चूहे की दवाई देखी है, बाजार में बिकती है ना, नहीं देखी होगी किसी ने, ओके। सो उन्होंने 5 रुपये की चूहा मारने वाली दवा खरीदी, भैंस को खिला दी, भैंस मर गई, रिहैबिलिटेशन पैकेज खत्म, लड़की फिर से तैयार है रीट्रैफिक होने के लिए। हमारे देश में जितनी भी लड़कियां ट्रैफिकिंग से मुक्त होती हैं उसका 66%, और ये मेरा डेटा नहीं है, उसका 66% रीट्रैफिकिंग होता है और कोई आवाज नहीं, कोई बोलने वाला नहीं, किसी को चिंता नहीं। लेकिन बेटी किसकी जा रही है या बच्चे किसके जा रहे हैं, आपके, मेरे, हम सबके। दूसरा एक बहुत आसान समझ है लोगों का कि ये गरीबों के साथ होता है, ये हमारा पंगा नहीं है, मिडिल क्लास वाले तो ऐसे ही सोचते हैं। हाँ, ओके ओके, मैं तो अभी शुरू हुआ था, ठीक है। सो मैं सिर्फ एक एग्जांपल देके बात को ख़त्म करता हूँ, इसलिए कि ये बहुत ज़्यादा नहीं बात किया जा सकता। अभी डेली आप आए, मैं मिलवाता हूँ एक लड़की से, उस लड़की ने US में काम किया है, ठीक है, मास्टर्स है, उसकी इंग्लिश मेरे से अच्छी है। अगर मेरी इंग्लिश अच्छी होती मैं पक्का अंग्रेजी में बोलता ताकि मैं थोड़ा स्मार्ट लगूँ। ओके तो वो मुझसे अच्छी अंग्रेजी बोलती है, और वो पता है 20,000 रुपये में बेची गई थी राजस्थान में। सो मिडिल क्लास, अपर क्लास, दिस क्लास, दैट क्लास, मैटर नहीं करता। जो नंबर्स ये बता रहे थे उन नंबर्स को अगर क्लासिफाई कीजिएगा आप, जब देखिएगा और जब केस स्टडीज आप देखिएगा, तो आपको पता चलेगा कि ये कितना खतरनाक सांप है जो किसी को भी डस सकता है, वो इंसान नहीं पहचानता। मैं सांप को ब्लेम कर रहा हूँ, सॉरी ना, सांप को नहीं करना चाहिए, इंसान ज़्यादा खतरनाक चीज़ है। तो मैं एक एग्जांपल देना चाहता हूँ सिर्फ, उसके बाद मैं बात को ख़त्म कर देता हूँ। मैं एग्जांपल इसलिए देना चाहता हूँ कि आप सबको गुस्सा आ गया होगा शायद, अगर आया होगा तो, क्या कि महाभारत देखी है आपने, मंचन स्टेज पे भी देखा होगा और टीवी पे भी देखा होगा, और नहीं तो एक सीन उठा लीजिए, द्रौपदी चिरहरण का एक सीन उठा लीजिए। द्रौपदी जो है वो आवाज देती हैं अपने सेवियर को, कौन है वो सेवियर, श्री कृष्ण, उनके सखा भी हैं और हमारे हम सबके गॉड भी हैं, है ना। गॉड वहां पहुंचते हैं, क्या करते हैं, क्या करते हैं गॉड पहुंच के, खैर मैं क्लास में नहीं हूं तो मैं ही बताऊंगा। वो बिल्कुल
वो जो है ना सोलिडिटी जो है सपोर्ट जो है वो एक्सटेंड करते हैं किसको विक्टिम को भगवान है दुशासन को कहते चल भाई टपक जा गोल हो जाता इतना टेंशन लेने की क्या जरूरत थी। ये गुजरात में मैं पहली बार आया हूँ और मुझे पंजाब से ज्यादा वोकल लग रहा है वो जरूरत नहीं थी ना श्री कृष्ण को वो करने की जरूरत नहीं थी वो कहते दुशासन को भाई निकल तो काम खत्म हो जाता लेकिन श्री कृष्ण जो कर रहे थे उसका मकसद जो है सॉल्यूशन देना इमीडिएट सॉल्यूशन देना नहीं था वो एक लीला कहते हैं ना कि ये कृष्ण लीला थी तो वो लीला थी उन्होंने कहा जगत हूं मैं और साथ में आपको कहा जगत के पार्ट हो तुम तो यार आपकी सॉलिडिटी चाहिए द्रौपदीज को दुशासन को मारना आपका काम नहीं है किसी को हेट करना आपका काम नहीं है आपका काम है सॉलिडिटी देना आपको सॉलिडिटी देना है विक्टिम्स को और सॉलिडिटी देने के लिए मैं अपना प्रचार कर देता हूं थोड़ा सा बनता है इतना तो बनता है हमारी वेबसाइट है empowerpeople.org.in ये हमारा ऑर्गेनाइजेशन है उधर जाइए उधर बहुत सारी स्टोरीज भी हैं और जो नहीं है वहाँ हमसे मांग सकते हैं उधर वॉलेंटियर बनिए वॉलेंटियर दो वजह से हम बनाते हैं एक एक्टिव वॉलेंटियर जो काम करते हैं एक इनएक्टिव वॉलेंटियर जो हमको मदद करते हैं अलग अलग लोगों की फैमिली ट्रेस करने में कई बार क्या होता है कि लड़कियां हमें उधर मिल जाती हैं और उनको पता नहीं होता वो कहाँ की हैं लड़कियां 12-13 साल की जो ट्रैफिक होके जाती हैं हमसे 35 साल की उम्र में मिलती हैं उनको कुछ भी पता नहीं चलता एक एग्जांपल और दे देता हूँ अभी कोई आया नहीं है ना सो एक लेडी जो है ये गलत है नहीं मैंने समझा वो इशारा कर रहे हैं कि आ जाओ एक उदाहरण दिए देता हूँ साथ में हमारे साथ एक लेडी काम करती थी ठीक है हम लोग क्या करते हैं सर्वाइवर जो होती है ना जो ट्रैफिकिंग विक्टिम होते हैं उसको ट्रेंड करते हैं ठीक है इसलिए कि हमारे देश में आप देखो ना जितना भी एंटी ट्रैफिकिंग ऑर्गेनाइजेशन है वो सब मेरे जैसे लोग चलाते हैं ठीक है जिनकी ट्रैफिकिंग नहीं हुई है हाँ हम नहीं जान सकते उनके इसको ना सिचुएशन को तो सर्वाइवर लीडर्स को चलाना चाहिए ऑर्गेनाइजेशन कायदे से तो यही होना चाहिए ना कहते हैं लोग जिसकी शक्ति उसका नेतृत्व ऐसा कहते हैं हर जगह पे लोग तो भैया वो कहाँ है ट्रैफिकर उधर से उठा के उनको भेज देता है हम जैसे एनजीओ वाले क्या करते हैं उसको इधर से उठाते हैं उसको वापस उसके घर भेज देते हैं ठीक है बीच में स्टोरी सुना के चंदा इकट्ठा कर लेते हैं यही तो करते हैं हम इससे अलग जाने के लिए हम लोगों ने कोशिश की है इससे अलग जाने के लिए हमने कोशिश की है कि सर्वाइवर लीडर्स को सही में टाइम पक्का मैं छोड़ रहा हूं मैं आवाज से डरता हूं इससे बेहतर ये है कि उनके लिए उनको सॉल्यूशन दिया जाए बीइंग सर्वाइवर लीडर उनको ट्रेन किया जाए आज की तारीख में हमारी सर्वाइवर लीडर जिनको मैंने अपने हाथ से रेस्क्यू किया है वो लड़कियां खुद से जाती हैं स्टिंग कैमरा लेकर के रेस्क्यू करती हैं पुलिस वालों से लड़ती हैं गालियां देती हैं गालियां सुनती हैं और जाके नई दूसरी लड़की को रेस्क्यू करके लाती हैं दूसरा हरियाणा में दो सरपंच जो हैं वो ट्रैफिकिंग सर्वाइवर्स हैं सरपंच हम नेक्स्ट प्लान ये कर रहे हैं कि अगर हम हमारी थोड़ी औकात बन पाए चूंकि पॉलिटिकल सर्किल में जैसे ही आप जाते हैं ना थोड़ा प्रॉब्लम हो जाती है लेकिन मेरा ड्रीम है मैं अपनी पर्सनल बात करूं पिछले 16-17 साल से पूरा टाइम लगाने के बाद मैं ये समझता हूं कि जिस दिन ट्रैफिकिंग सर्वाइवर ने पार्लियामेंट में खड़े होकर के सभापति महोदया या महोदय कह दिया मेरा काम खत्म तो हमें उनको पॉलिटिकल एम्पावरमेंट देना है
अभी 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 मैं एक और एग्जांपल दे देता हूं कि हमारे साथ एक सर्वाइवर लीडर काम करती थी, तो उसने एक लड़की रेस्क्यू की, शाहबाद कुरुक्षेत्रा के पास एक जगह है वहां से, और उसके बाद जब लड़की की काउंसलिंग सेशन चल रहा था तो अचानक उस औरत को जिस औरत ने उसको जाके रेस्क्यू किया था, अचानक उसको रियलाइज हुआ कि ओ लगता है मैं भी इसी के गांव से हूं, उसको पता नहीं था। अब करीब 30 साल बाद वो औरत अपने फैमिली से रिकनेक्ट हुई। तो मैं कहूंगा एक सदे सब सदे सब सदे सब जाए, एक काम अगर सधना शुरू होता है तो सारी चीजें सध जाती हैं और सब सॉलिड हो जाता है। तो अपने को क्रिमिनल के बजाय सर्वाइवर्स और विक्टिम्स पे फोकस करने का है, क्योंकि ऐसा श्री कृष्ण ने कहा है, ये मैं नहीं कह रहा, मैंने सिर्फ एक सीन से ये रेफरेंस उठाया है। बाकी आप लोग फिर कभी बुलाओगे तो मैं पक्का आऊंगा, बहुत लालची किस्म का इंसान हूं। सो और आपसे मैं चाहूंगा कि आप लोग हमारे वेबसाइट पे जाओ, उधर जाकर के रजिस्टर करो अपने आप को, आपकी बहुत सारी मूल्यवान राय होगी, कुछ वेस्ट भी होंगी, हम दोनों तरह की राय को देखेंगे लेंगे और इसको एक डेमोक्रेटिक मूवमेंट बनाएं। एक डेमोक्रेटिक मतलब उस टाइप का डेमोक्रेटिक नहीं, मतलब सारे लोग उसमें शामिल हों, सबकी राय शामिल हो, पीपल्स मूवमेंट हो, और उसमें नेता की ना बल्कि लोगों की चले। उन औरतों के साथ अपनी सॉलिडिटी दिखाइए। दूसरा, हम इस साल एक कंपनी लॉन्च करने जा रहे हैं, हम मतलब सर्वाइवर लीडर्स, आजकल मैं भी खुद को उसी में जोड़ लेता हूँ, तो हाँ सब एक कंपनी लॉन्च करने जा रहे हैं, हम लोग प्लान कर रहे हैं ताकि वो सर्वाइवर लीडर्स भी सस्टेनेबल हो सकें और साथ में हमारा ऑर्गेनाइजेशन सस्टेनेबल हो सके, क्योंकि हमेशा हमें दूसरों का मुंह देखना पड़ता है, दे दो ना रेस्क्यू करना है ये बहुत गंदा लगता है, तो हम ऐसा नहीं करना चाहते। आगे एक कंपनी बनाने जा रहे हैं, तो उसमें आप लोग राय दीजिए उसको कैसे बेहतर किया जाए और हमारा प्रोडक्ट खरीदिए। थैंक यू। थैंक यू सो मच सर। अब मैं हेम सर को इस स्टेज पर बुलाना चाहूँगी सर को सम्मानित करने के लिए, उसके साथ ही रॉबिन, मनीष, मोइन एंड हिरल को भी स्टेज पर मैं बुलाना चाहूँगी।